एक हरे भरे घास के मैदान के ठीक बीच में चांद की नरम चांदी सी रोशनी के नीचे फ्लिकर नाम का एक छोटा जुगनू रहता था। मैदान के बाकी सभी जुगनू रात के आसमान में नाचते और घूमते थे। उनकी रोशनी छोटे तारों की तरह झिलमिलाती थी। लेकिन फ्लिकर अलग था। चाहे वह कितना भी हिलता डुलता, उसकी रोशनी नहीं चमकती थी। भारी मन से फ्लिकर देखता रहता था जब उसके दोस्त स्पार्कल और ग्लिमर हवा में उड़ते हुए अपने पीछे चमकती हुई पगडंडियां छोड़ जाते थे। हमारे साथ उड़ो, फ्लिकर। मैं नहीं उड़ सकता, फ्लिकर एक बड़ी ओस से भरी पत्ती के पीछे छिपते हुए बुदबुदाता। मेरी रोशनी खराब हो गई है। एक शाम हूट नाम के एक बुद्धिमान बूढ़े उल्लू ने, जिसके पंख गोधूली के आसमान जितने भूरे थे, उस उदास छोटे जुगनू को देखा। वह नीचे आया और फ्लिकर के बगल में एक टहनी पर धीरे से बैठ गया। तुम्हें क्या परेशान कर रहा है, छोटे? हूट ने नरम, सुकून देने वाली आवाज में पूछा। मेरी रोशनी नहीं जलती, फ्लिकर ने कबूल किया। उसके छोटे एंटीना नीचे लटक रहे थे। मैं असली जुगनू नहीं हूँ। हूट ने अपनी बड़ी गोल आंखें सोचते हुए झपकी। एक जुगनू की रोशनी भीतर से आती है, छोटे फ्लिकर, उसने धीरे से हूट किया। यह सिर्फ उस चमक के बारे में नहीं है जो तुम देख सकते हो। अगली रात एक घना काला बादल चांद को ढक गया और भारी बारिश होने लगी। मैदान अंधेरे में डूब गया और जुगनू, जो आम तौर पर इतने उज्ज्वल और खुशमिजाज होते थे, खो गए और डर गए। वे बड़े ओक के पेड़ के नीचे अपने आरामदायक घरों तक वापस जाने का रास्ता नहीं देख पा रहे थे। अचानक फ्लिकर ने एक छोटी सी चीख सुनी। यह स्पार्कल थी और उसका पंख एक गिरी हुई टहनी के नीचे फंस गया था। मदद करो, मैं आजाद नहीं हो पा रही हूँ, उसने चिल्लाया। उसकी रोशनी डर से झिलमिला रही थी। अपनी खुद की गुम हुई चमक के बारे में सब भूलकर फ्लिकर उसकी ओर दौड़ा। वह रास्ता रोशन नहीं कर सकता था, लेकिन वह दूसरे तरीके से मदद कर सकता था। उसने अपनी पूरी ताकत का इस्तेमाल भारी टहनी को धकेलने और खींचने में किया। ग्लिमर फ्लिकर की बहादुरी देखकर मदद के लिए नीचे उड़ आया। साथ मिलकर वे स्पार्कल का पंख आजाद करने में कामयाब रहे। लेकिन वे अभी भी अंधेरे में खोए हुए थे। तभी फ्लिकर को एक विचार आया। उसके पास रोशनी भले न हो, लेकिन वह मैदान को दिल से जानता था। वह पेड़ों के उत्तरी किनारे पर उगने वाली नरम काई का एहसास जानता था और उनके घरों के पास बहने वाली कलकल करती धारा की आवाज भी जानता था। मेरे पीछे आओ, फ्लिकर ने नए आत्मविश्वास के साथ चहका। मुझे रास्ता पता है। उसने अपने दोस्तों का नेतृत्व किया, उन्हें मैदान के अपने ज्ञान से रास्ता दिखाया। उसने उनसे रोते हुए विलो की सरसराहट सुनने और घर के रास्ते पर बिछे चिकने पत्थरों को महसूस करने के लिए कहा। धीरे धीरे लेकिन निश्चित रूप से जुगनुओं के छोटे समूह ने पुराने ओक के पेड़ की सुरक्षा तक अपना रास्ता बना लिया। जैसे ही सुबह की सूरज की पहली किरणें क्षितिज से झांकी, अन्य जुगनुओं ने फ्लिकर को नए सम्मान के साथ देखा। तुमने हमें बचाया, फ्लिकर, स्पार्कल ने उत्साह से कहा। आज रात तुम्हारी रोशनी सबसे तेज थी, ग्लिमर ने जोड़ा। लेकिन मैं तो चमका ही नहीं, उसने कहा। हूट, जो अपनी टहनी से देख रहा था, धीरे से हूट किया। मेरे प्यारे फ्लिकर, उसने कहा, तुम्हारी रोशनी तुम्हारी पूंछ में नहीं है, यह तुम्हारे दिल में है। तुम्हारे पास साहस की रोशनी और दयालुता की रोशनी है। और आज रात वे इस मैदान में किसी भी अन्य रोशनी से ज्यादा चमकी। उस दिन से फ्लिकर ने अपनी रोशनी के बारे में कभी चिंता नहीं की। वह अपने दोस्तों के साथ नाचता और खेलता रहा
और हालांकि उसकी पूंछ कभी नहीं टिमटिमाई, मैदान में हर कोई जानता था कि फ्लिकर, वह छोटा जुगनू